अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुह। ये गांव वाकेड़ा का एक नया बास है। यहाँ पर मस्जिद और मदरसे का काम काफ़ी दिनों से चल रहा है। साथ में बच्चे स्कूल में जो कुछ पढ़ाया जाता है वो भी पढ़ते हैं, टीचर भी हैं। आज बीमार हैं वो नहीं आ पाए। तक यहाँ 20-25 घर भी हैं, लेकिन कोई मस्जिद और मकतब मदरसा बच्चों के लिए नहीं है कुछ भी। तो यहाँ बच्चे आते भी हैं आसपास से। इंतज़ामात ना होने की वजह से यहाँ कीचड़ है। ताउन की गुजारिश है, जो ताउन नहीं कर सकते वो कम से कम हमारी बात आगे तक पहुँचा दें, शेयर कर दें, फैला दें इसको। और जिस तरह से भी हमारा ताउन कर सकें, किसी ऐसे भाई तक हमारी बात पहुँचा सकते हैं, हमारी ये अदना सी दरख्वास्त पहुँचा सकते हैं जो कर सकता हो कुछ।